नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नई वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आपके पास वन प्लस नोट C5 है या फिर वन प्लस का कोई सा भी फ़ोन हो, आप कॉल बैकग्राउंड नॉइज़ को किस तरह से रिमूव कर सकते हो और क्रिस्टल क्लियर ऑडियो में किस तरह से सामने वाले से बात कर सकते हो। क्योंकि जब आपकी ऑडियो क्लियर होती है तो सामने वाले को बात करने में मज़ा आता है और पीछे से अगर पेपा-पेपा, चेंचा की आवाज़ आएगी तो फिर सामने वाला का मन भी होगा बात करने का, तो वो करता नहीं है, वो चाहता है जल्दी से फ़ोन रख दे। तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाली है वीडियो आपके लिए। तो करना क्या है कि आपको मोबाइल के सेटिंग में जाना है, ओके। अब सेटिंग में जाने के बाद आपको ऐसे स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, उस पे आपको क्लिक कर लेना है। साउंड एंड वाइब्रेशन वाले सेक्शन में और यहाँ पे आपको माइक्रोफ़ोन मोड में क्लियर वॉइस का ऑप्शन मिल जाता है। अब माइक्रोफ़ोन मोड में जो क्लियर वॉइस का ऑप्शन मिलता है, इस पे क्लिक करना है और क्लियर वॉइस और ऑप्शन को इनेबल कर देना है। अब यहाँ से क्या होगा कि जब आप कॉल पे होगे तो बैकग्राउंड में मोटर व्हीकल होंगे या फिर कोई जानवर होगा या कोई भी होगा, तो उसकी आवाज़ नहीं जाएगी और सिर्फ़ आपकी आवाज़ आ जाएगी। तो एक चीज़ और, अब ये जो आपने ऑन किया है, इससे बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम ये हो जाती है कि जैसे वो ग्रुप कॉन्फ्रेंस कॉल करते हैं किसी को, तो कॉन्फ्रेंस में क्या होता है कि एक आदमी इधर से बात कर रहा है, एक इधर से कर रहा है, एक इधर से कर रहा है, तो सराउंडिंग साउंड उस माइक से पिकअप होना चाहिए और सामने वाले के पास जाना चाहिए। तो उस कंडीशंस में ना कहीं न कहीं वॉइस आइसोलेशन की वजह से जो हमारा बैकग्राउंड नॉइज़ रिमूव होता है, तो वही चीज़ कहीं न कहीं एक डिमेरिट के तौर पे काम करती है। या फिर आप मान लो कि मोबाइल से म्यूज़िक वगैरह रिकॉर्ड करना चाहते हो, तो म्यूज़िक वगैरह रिकॉर्ड करोगे तो कहीं न कहीं बैकग्राउंड नॉइज़ अगर नहीं आएगा मत तो आप समझ लो कि जो बेसिक बिल्कुल ही छोटे रिदम्स होते हैं, वो भी कैप्चर नहीं हो पाएँगे। तो उस कंडीशन में आप कभी चाहते होगे कि इसको मैं हटा भी लूँ, तो उस कंडीशन के लिए आपको क्या करना है कि कंट्रोल सेंटर से इसको ऑपरेट करना है। कंट्रोल सेंटर में जाना है, पेन वाला आइकन पे जाना है और यहाँ पे आपको नीचे में ऐसे स्क्रॉल करोगे तो आपको क्लियर वॉइस का ऑप्शन मिलता है, इसको उठाना है और कहीं भी आपकी मर्ज़ी है वहाँ पे इसको प्लेस कर देना है, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट मुझे लगता है, इसलिए मैं सबसे पहले ही प्लेस कर देता हूँ और डन कर देता हूँ। अब क्या होगा कि जब भी मैं जनरली ये मेरा ऑन रहता है क्लियर वॉइस, यहीं से ऑन कर लेता हूँ, तो बात अच्छी होती है। और जब मुझे वीडियोज़ वगैरह रिकॉर्ड करना होता है या बाहर कहीं किसी की वीडियोज़ बनानी होती है, सिनेमैटिक वीडियोज़ बनानी होती है, शादी-वादी का फंक्शन होता है, तो उस समय मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। तो इस तरह से आप मैनुअली भी इसको यूज़ कर सकते हो। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।